जय जगन्नाथ स्वागत करुछु ओडिया न्यूज गैलरी चैनल को एबे जहाँ किसी लेटेस्ट अपडेट आसुची आम वेदर फोरकास्ट डिपार्टमेंट तरफ आसंता 29 तारिख में म्यांमार उपकूल में उत्तर अंडमान सागर में पुणी एक लघुचाप सृष्टि होगापी जाऊँगी जहाँकि अधिक शक्तिशाली होबार वर्तमान सुधा आकलन करा छड़ा बात्या सौदेल को लेकिन जहाँ किसी लेटेस्ट अपडेट आसूची एसबू को जानापी निश्चित भिडियो को शेष पर्यंत देखु जो भाई मैंने जो सांग मैंने चैनल को नुआ कर चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुवा घंटा आइकन को दबाई दिंतु वर्षा बन्या बात्यार सबुठारु फास्ट आउ लेटेस्ट अपडेट आपण मानक पाखरे पहुंची जिवो सेमिति भल पाइबा आपण मानकर जारी रखिबे वीडियोटी को समस्त गोटे गोटे लाइक एबे ही करदेबे तो डेरी न करी आरंभ करबा कोन एबे जा किछि लेटेस्ट अपडेट आसुची वेदर फोरकास्ट तरफरु आउ एक्यू वेदर तरफरु जहाँ किसी लेटेस्ट अपडेट आसूची कि आसंता 29 तारिख ता माने अक्टोबर 29 तारिख पुणी एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगापी जाऊँगी म्यांमार उपकूल में सेम से उत्तर अंडमान सागर में सृष्टि होगापी जाऊँगी जहाँकि उत्तर पश्चिम उत्तर पूर्व दिग दे गति कर आम ओडिशा पश्चिम बंग मुहां हबार संभावना अच्छी आउ सबुठु बड़ संभावना यह अच्छी कि लघुचापटी अधिक शक्तिशाली होबार आशंका अच्छी आउ जदि लघुचापटी क्रिएट हुए ताहले आम ओडिशा रे पुणी अधिक मात्रा रे वर्षा देखा मिलिबो कंटिन्यूअसली 3 ରୁ 4 दिन धरी लागिकी रहिबो आउ लघुचापटी अधिक शक्तिशाली होबार कारण यह आकलन करा जाउछि कि बात्या सौदेल जहाँकि वियतनाम सागर रे आसंता मंगलवार राति किंबा बुधवार सकाळे लैंडफॉल करिबो बा स्थल भाग छुइबो जहाँकि भयंकर रूप नवापाई जाउछि आउ एहार रामिड ता माने एहार अंशविशेष आसिकी मिसिबो बंगोपसागर रे जहाँकि एहा एक घूर्णिबलय सृष्टि हेबो घूर्णिबलय परे परे एहा एक लघुचाप रे परिणत हेबो लघुचाप रे परिणत हैला परे आपण माने समस्त जानती जेमिति मैक्सिमम लोक लघुचापटी अक्टोबर मासरे आम ओडिशा मुहा होइथाय कौ लघुचाप अवपात गभीर अवपात रूप निए तो आउ कौ लघुचाप बात्या रूप मध्य निए किंतु प्राथमिक आकलन अनुसार जहाँ किसी जना पड़ुछि लघुचापटी अधिक शक्तिशाली होबार संभावना अछि किंतु आसंता 2 ରୁ 3 दिन मध्य 28 ରୁ 29 तारिख रे जेतेबेले तार क्लियर विजुअल आसीबो कि एहा केते पावरफुल होबा पई जाउछि आउ एहा आगो को डिप्रेशन बा डीप डिप्रेशन नबो कि नाही जहाँ भी किसी लेटेस्ट अपडेट आसीबो संगे संगे मु अपलोड कर देबी आपण मानक पाखरे पहुंच जिवो सेति पई जो माने चैनल टी को नुआ करी आसीतिबे चैनल टी को सब्सक्राइब करके पाखरे आसीतिबा घंटा आइकन को मध्य दबाई दियंतु आसुतिबा लघुचापर सबुठारु फास्ट आउ लेटेस्ट अपडेट आपण मानक पाखरे पहुंच जिवो वीडियोटी भल लागितिले समस्तंग पखकु शेयर करंतु समस्तंग सचेतन मध्य करंतु आउ वीडियोटी को गोटे छोटिया लाइक ते देबा पई भूलिबेनी शेष ना वीडियोटी को देखितिबारु आपण समस्तंग बहुत बहुत धन्यवाद जय जगन्नाथ वंदे मातरम।